Hey guys, thank you for watching my metrical videos. I'm Angela Fernandez and today I'm going to talk about a very sensitive topic which is happening in our society, and after the demise of Sushant Singh Rajput, even I am really shocked that how such a strong person can actually come to a conclusion of actually giving his life away. I know it is very sensitive topic, and I have seen my friends going through it. So all I want to tell you guys is like how we all together can come together and fight depression and help the person who is going through depression in some way or the other. So I just want to keep this video a little short so that I am not triggering anyone. So I would be telling few points for the people who is in depression, and I would tell few points which can help people who is trying to help someone else who is in depression. Obviously there are not much of a point for me to tell people who is going through depression, because चाहे मैं कुछ भी बोल दूँ या कुछ भी कह दूँ, डिप्रेशन में जो इंसान होता है वो उसी को पता होता है कि उसके दिल में क्या बीत रही है, उसके दिमाग में क्या बीत रही है. बट आई होप दिस वीडियो ऑफ माइंड कैन हेल्प पीपल हु यू नो माइट बी इन फ्यूचर वुड बिकम डिप्रेस्ड ड्यू टू सर्टन सिचुएशन, एंड आई होप दैट दे रिमेंबर टू वॉट आई हैव टोल्ड देम as a point and try not to get depressed about situation that might change in future and become in their favor sometime. So my very first point for people who are going through depression is diversion. It is really important, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि जो इंसान depressed है वो अपने आप को किसी और चीज़ में divert करे. ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि जो चीज़ उसे तकलीफ दे रही है उस चीज़ से कट ऑफ कर देना, उस चीज़ से दूरियां बना लेना ही उसका सलूशन है. और ऐसी चीज़ों में अपना मन लगाना जो उसे पसंद है, उसकी हॉबीज़, उसके जो वो करना चाहता है लाइफ में. लाइक फॉर एग्जांपल उसे बॉडी बनाना पसंद है तो वो जिम जाकर ये कर सकता है, या उसकी राइटिंग में हॉबीज़ है, या उसकी टॉकिंग में हॉबीज़ है, या उसकी कोई आर्ट में हॉबीज़ है उसकी, तो वो उस चीज़ में अपने आप को डाइवर्ट कर सकता है, ना कि उस चीज़ में फोकस रख सकता है जिस चीज़ से उसे डिप्रेस्ड होने का एहसास होता है. माई सेकेंड पॉइंट वुड बी, एंड इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट फॉर पीपल गोइंग थ्रू डिप्रेशन, इज that you really need to be with your closed ones. I understand completely. I have not been through depression, but I've seen people going through depression, and I myself have personally helped them getting through it and getting them out of it. So it is really important for you that you stay with your closed one as much as you can. And a very very important thing is you need to speak up what you are feeling. आपको अपनों के साथ रहना है, आपका कोई भी खास है जो सबसे ज़्यादा खास है उसके साथ रहना है, और बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि बात करना है चीज़ों के बारे में. अगर आप बात नहीं करोगे तो आपका मन हल्का नहीं होगा, आप उसी चीज के बारे में सोच सोच के और डिप्रेस्ड हो जाओगे. तो बहुत जरूरी है कि अपनों के साथ रहना है और बात करनी है. माई नेक्स्ट पॉइंट वुड बी पीपल हु आर ट्राइंग टू हेल्प समवन हु इज गोइंग थ्रू डिप्रेशन. माई वेरी फर्स्ट पॉइंट आई हैव एक्सपीरियंस्ड इट इन माई लाइफ व्हेन आई वॉज हेल्पिंग समवन गेटिंग आउट ऑफ डिप्रेशन वॉज दैट there should never be a judgment. यानी कि कोई चीज़ अगर कोई depressed इंसान या कोई sad इंसान आपको बोल रहा है, उस वक्त उस चीज़ को judge नहीं करना है. and if you cannot take care or say anything, don't opinionate that thing in front of that person, या उनको ज़बरदस्ती का कोई ज्ञान नहीं देना है अगर वो depressed है तो, क्योंकि उस चीज़ के वजह से वो इंसान हो सकता है कि ज़्यादा depressed हो जाए. तो do not judge them, do not give them unnecessary ज्ञान which is just
not going to help them in depression. What you can do is help them divert their mind and talk to some of their friends जिनको उनके साथ अच्छी बनने रही है. तो हो सकता है कि उन्होंने कुछ ऐसा कुछ कह दिया होगा वो डिप्रेस्ड इंसान को जिस वजह से उसे दुख हुआ हो. आस्क देम टू कॉल देम अप एंड आस्क देम कि वो अगर उस चीज़ के लिए सॉरी बोल सकते हैं क्या. ऑब्वियसली ये आपके डिप्रेस्ड दोस्त को पता नहीं चलना चाहिए. दिस यू हैव टू डू बैक एंड whatever, even if you want to say sorry, please mean that sorry, दिल से sorry बोलना है और empathize करना है उनके situation को. उनको किसी भी चीज़ के लिए ये नहीं बोलना है कि नहीं तू ये गलत कर रहा है या वो गलत कर रही है या ऐसा मत कर. उस situation में वो उनको help नहीं करेगा. और जब भी वो retaliate होना चाहते हैं या अपना गुस्सा दिखाना चाहते हैं तो आप उनके साथ रहना है उस टाइम और उन्हें गुस्सा निकालने देना है. जितना हो सके वो रिटालिएट हो उतना ही अच्छा होगा और उतना ही ये पॉजिटिव साइन है कि वो डिप्रेशन से थोड़ी दूर आ रहे हैं. माय लास्ट पॉइंट टू कंक्लूड दिस वीडियो वुड बी दैट बाकी सारी चीज कोरोना के लिए भी आज नहीं तो कल दवाइयाँ बन जाएगी. इंसान जी लेगा उससे लेकिन और बाकी सारी बीमारियों की भी दवाइयाँ हैं लेकिन डिप्रेशन एक ऐसी चीज़ है जिसकी कोई दवाइयाँ नहीं है. क्योंकि इंसान अगर डॉक्टर के पास भी जाता है तो वो सिर्फ उसके दिमाग को थोड़ा सा शांत करने के लिए टैबलेट्स देते हैं लेकिन उनके दिमाग में जो वो लड़ाई लड़ते हैं उसको निकालना बहुत डिफिकल्ट है. जिस वजह से इंसान अपने आप को भी गिवअप कर देता है और यू नो वो अपना मतलब कुछ भी कर सकता है अपने अपने साथ जो आप रिसेंटली देख चुके हैं कि क्या हुआ है. तो डिप्रेशन की कोई दवा नहीं है. अपना अपनों का साथ रहना उनके साथ बात करना उनको अकेला नहीं छोड़ना और सिर्फ डिप्रेशन में ही नहीं हमेशा ही जो आपके क्लोज वंस है उनके साथ हमेशा बात करते रहना. इससे आपको उनका पैटर्न का रियलाइज होगा कि वो क्या मन में चल रहा है उनका या कोई अलग तरीके से बिहेव कर रहे हैं तो आप अच्छे पोजीशन में यू विल बी इन अ बेटर पोजीशन टू हेल्प दैट पर्सन टू कम आउट फ्रॉम डिप्रेशन और मे बी हेल्प दैट पर्सन फ्रॉम नॉट इवन गोइंग इनटू डिप्रेशन. सो प्लीज गाइज दिस इज माय स्मॉल रिक्वेस्ट दैट एनीथिंग इट मे बी किलिंग योरसेल्फ इज नॉट एन ऑप्शन बट देन ऑलवेज choosing life over everything should be an option and should be a way of living. Thank you so much and if you like this video please like, share and comment on the below section if you like this video and till then be safe, be kind and strike a balance. Thank you.